ये है हमारा नया एक्सट्रूडर। इसमें आप दाने डाल के टेम्परेचर सेट करके ऐसे इस तरह से आप रॉड निकाल सकते हैं फैब्रिकेशन के लिए। जैसे जो गन्स आते हैं जो 4 mm 5 mm के रॉड, ये 12 mm का रॉड निकलता है एक्सट्रूड होके पूरा ग्रैन्युअल्स में से, या वर्जिन ग्रैन्युअल्स में से पूरा निकाल के आप उसको यूज़ कर सकते हैं। ये जैसे ये फैब्रिकेट कर रहे हैं इसको, बैंड टी फैब्रिकेशन में भी ये रिड्यूसिंग टी या जो भी बैंड फैब्रिकेट कर रहे हैं आप, उसमें भी इसको यूज़ कर सकते हैं एक्स्ट्रा स्ट्रेंथ के लिए।